हेलो गाइस, आज की वीडियो आपके लेकर आए हैं रिंगटोन चेंज कैसे करें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। फ़ोन की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको नीचे साउंड का ऑप्शन आता है, साउंड पे क्लिक करें। साउंड पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको देख सकते हैं फ़ोन रिंगटोन। तो इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको जस्ट वंस पे क्लिक करें। मैंने यहाँ पे कंप्लीट एक्शन यूजिंग मीडिया स्टोरेज से मैंने ले रखी है, तो जस्ट वंस पे क्लिक करें। जस्ट वंस पे क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे आपकी पहले आपकी बिग इजी आपकी रिंगटोन सेट हो रखी है। तो इससे चेंज कैसे करें। तो गाइस, इससे चेंज करना बहुत इजी है। आप कोई सी भी रिंगटोन सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ से। तो गाइस, मैंने सेंचुरस की मैंने रिंगटोन ले लिया। मैंने यहाँ पे ओके कर दी। तो गाइस, मेरे यहाँ पे सेंचुरस की रिंगटोन सेट हो चुकी है। तो गाइस, हमारी रिंगटोन चेंज हो गई। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।